बोट का ये एयरडॉप प्रो गियर वाला ईयरबड है। चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं। ये बॉक्स मिला है हमें, बहुत सारे स्टिकर्स, QR कोड्स, मैनुअल। आपको एक इसमें केबल मिला है टाइप सी वाला। ओके सा टाइप सी केबल है। ये है हमारा ईयरबड। फेवरेट वाली चीज कर लेते हैं। दिखने में काफी प्रीमियम सा है। इसमें जो ईयरबड की आप डिजाइन देख सकते हो, ये अंदर नहीं जाएगा, आपके कान के ऊपर में ही रहेगा। तो इस तरीके से ये कुछ इसकी फिटिंग हो जाती है दोनों ही कानों में, और ये कान के आपके एक्चुअली में जस्ट बाहर ही रहता है।